नीचे आप वीडियो में देख रहे हैं कि बिल्ली जो है चुपके चुपके पक्षी के पास जा रही है जो चिड़िया टाइप है, और वो उसको खाने के इरादे से जा रही है। लेकिन जब उसने देखा बाद में कि ये तो सजदा कर रही है, तो वो इसके इस अमल को देखते हुए वहाँ से वापस आ गई। तो देखो, पक्षी भी अल्लाह को सजदा करते हैं। तो जब अल्लाह के नाम को तुम लोगे और अल्लाह को याद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी हिफाजत खुद करेगा।